लक्ष्मी साइंस एंड मैथोलॉजी में मैं योगेश पाठ ने एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, मैं आज आपको खांसी का बहुत ही सटीक नुस्खा बताने वाला हूं, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। और अगर आप मेरे पर नए हैं तो मेरे को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन के बटन को जरूर दबा दें, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत ही दुर्लभ वीडियो आपके लिए लेकर आने वाला हूँ, क्योंकि सूचना सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो हर किसी को जब मौसम बदलता है, सर्दी का मौसम आता है या कोई मौसम बदलता है, तो खांसी होना आम बात है। कई बार 15 दिन तक खांसी ठीक नहीं होती, जैसे काफी असुविधा रहती है। खांस से लोगों की आंतड़ियां तक खिंचने लग जाती है, सीने में दर्द होने लग जाता है, काफी असुविधा होती है। तो खांसी के लिए आज मैं कुछ उपाय बताने वाला हूँ। सबसे पहला, अगर 1 कप पुदीने की चाय में 1 चुटकी नमक डालकर पिए तो खांसी में तुरंत लाभ मिलता है। जब भी खांसी आए तो आप कुछ लौंग सेक कर रख लें और सेका हुआ लौंग मुंह में रख लें, आपकी खांसी बंद हो जाएगी। इसके अलावा आप जब भी खांसी आपको चले तो आप छोटी इलायची मुंह में रख सकते हैं। इसके अलावा 1 डली गुड़ की और उसमें 2-3 बूंद घी की डालकर उसको थोड़ा गर्म करके वो पिघल जाए तो उसको भी आप खिलाएंगे तो इससे भी आपकी खांसी चलना बंद हो जाएगी। इसके अलावा छाती पर देसी घी और सेंधा नमक मिलाकर अगर मालिश करते हैं तो इससे भी खांसी में काफी लाभ मिलता है। इसके बाद सरसों का तेल हल्का गुनगुना करके और उसमें सेंधा नमक डालकर भी छाती पर मालिश करते हैं तो हर तरह की खांसी में लाभ मिलता है और खांसी ठीक होती है। इसके अलावा आप काली मिर्च और मिश्री बराबर लेकर उसका पाउडर बना लीजिए और फिर उसमें उतना घी मिलाइए कि आसानी से वो गोलियां बन जाए बेर के समान। फिर उन गोलियों को आप दिन में 3-4 बार चूसिए कि गोली को। खांसी के लिए चमत्कारिक नुस्खा है, बहुत जल्दी आपको लाभ मिलेगा, कैसी भी खांसी हो। इसके अलावा 1 भाग काली मिर्च और उसमें 4 गुना उसका गुड़ लेकर आप इसकी गोलियां बना लीजिए बेर के समान। और उसको भी आप अगर दिन में 3-4 बार एक ही गोली चूसते हैं तो हर तरह की खांसी के लिए ये भी रामबाण नुस्खा है। इसके अलावा आप अगर आपके छाती में कफ जमा हुआ और काफी समय निकल रहा है तो उसके लिए बहुत ही रामबाण नुस्खा है। आप लाइए आंवले का पाउडर और मुलट्ठी का पाउडर, उन दोनों का आप मिक्स कर लीजिए और इन दोनों में से आप मिला करके रख लीजिए और 1-1 चम्मच दिन में 1 बार आप लीजिए 1 हफ्ता तक नित्य खाली पेट। आप देखेंगे कि छाती में जो जमा हुआ बलगम है वो सारा बाहर निकल जाएगा। इसके अलावा 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद, इसको भी आप अगर मिलाकर लेते हैं तो हर तरह की खांसी में भी रामबाण फार्मूला है। इसके अलावा सांस लेने में सूजन और दर्द हो तो आप लाइए काली मिर्च, सौंठ और हल्दी बराबर मात्रा में और उसको चूर्ण बना लीजिए और इसमें आधा चम्मच की फंकी सुबह शाम आप लीजिए गर्म पानी के दिन। गर्म पानी के साथ आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपको सांस लेने में सूजन और दर्द है इसमें बहुत आराम मिलेगा। बहुत छोटे छोटे उपाय हैं लेकिन बहुत ही चमत्कारी हैं, तो आप इनको करना शुरू कीजिए और किसी भी तरह की खांसी की समस्या हो उससे आप छुटकारा पाइए। अगर किसी को रात में खांसी चलती है तो सोने में काफी असुविधा होती है तो 1 छिला हुआ अदरक का टुकड़ा आप मुंह में रखकर सो जाइए, आपको खांसी नहीं चलेगी और अच्छी तरह नींद आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक भी नीचे दे रहा हूँ, इस पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसके लिए कमेंट में भी दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।